Hi kids, today we will learn phonic sounds. Okay? आज हम पढ़ेंगे साउंड के बारे में। तो सबसे पहले तो मुझे आप बताइए कि अल्फ़ाबेट में कितने लेटर होते हैं। गुड, अल्फ़ाबेट में 26 लेटर होते हैं। आइए हम बारी बारी से किस लेटर को किस तरह से हम बोलते हैं। ए एप्पल। ओके, ए आया ना। ओके, ए एप्पल। बी बैट। ओके, बी का क्या होता है ब। ओके, BAT बैट। ओके, ब। सी का साउंड क्या होता है क। ये एक हिंदी साउंड होता है बच्चों। ओके, सी क। कैट सी कैट। डॉग। ओके, हम पढ़ते हैं ना डॉग ड। तो डी का साउंड क्या है ड। ई का साउंड हिंदी साउंड होता है ए। एग। ओके, एग हिंदी साउंड क्या आया एग। एफ का साउंड क्या होता है फ। क्या होता है फ। एफ फ्लैग। ओके, फ्लैग। जी का हिंदी साउंड होता है ग। गॉट। ओके, जी का साउंड होता है ग गॉट। एच का साउंड क्या होता है बच्चों हॉर्स। एच का साउंड क्या होता है आइए हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो अब हमारे पास क्या है आई। ओके, तो ई हम क्या पढ़ते हैं आई को ई पढ़ते हैं। ओके, इसका हिंदी साउंड होता है ई। जैसे हम लिखते हैं आई फॉर आइसक्रीम लिखते हैं ना ई आइस क्रीम। ओके, आइसक्रीम। जग पढ़ते हैं ना जे का साउंड होता है ज। के का क्या साउंड होता है क काइट। के फॉर होता है काइट। ओके, एल का क्या होता है साउंड LOTUS लोटस। ओके, लोटस ओके। एम का साउंड क्या होता है एम का साउंड क्या होता है म। मैंगो। एम का साउंड क्या होता है मैंगो। एन का साउंड होता है न। क्या होता है एन का साउंड नेस्ट। एन फॉर होता है नेस्ट नेस्ट। ओ का साउंड क्या होता है ओ फॉर ऑरेंज लिखते हैं ऑरेंज। ओके, क्या होता है ऑरेंज पी का साउंड क्या होता है बच्चों क्या होता है पी फॉर पैरट। ओके, पैरट पी का साउंड होता है क्यू का साउंड क्या होता है क्यू का साउंड क्या होता है क्विल्ट। ओके, क्या है क्विल्ट क्वा। ओके, आइए हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं आर का साउंड क्या होता है
आर का साउंड क्या होता है? र। रेड, र, रेड। एस, एस का साउंड क्या होता है? स, स। एस यू एन, सन, स। ओके। टी, टी का साउंड क्या होता है बच्चों? ट, टी का साउंड क्या होता है? ट, ठीक है। टोमेटो, ओके, टोमेटो, ओके। तो टी का साउंड क्या होता है? ट, ट, टोमेटो। यू का साउंड क्या होता है? अ, यू का साउंड क्या होता है? अ। यू फॉर अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, ओके, अ, अम्ब्रेला, ओके। वी, वी का साउंड क्या होता है? व, ओके, व। वैन, व, वैन, ओके। आइए हम आगे बढ़ेंगे। डब्लू, डब्लू का साउंड क्या होता है? व, क्या होता है? व, ओके। डब्लू फॉर वॉच, क्या हम पढ़ते हैं? डब्लू फॉर वॉच, ओके। तो डब्लू का साउंड क्या हो गया? व, ओके। एक्स, क्या हो गया ये मिलकर? एक्स, एक्स, ओके, एक्स, एक्स रे, एक्स रे, ओके। क्या आप पढ़ते हैं? एक्स का क्या साउंड हुआ? एक्स, एक्स, ओके, एक्स रे। वाई, वाई का साउंड क्या हुआ बच्चों? य, वाई का साउंड क्या हुआ? य। यक, ओके, य, यक, ओ, ओके। लास्ट वन जेड, जेड का साउंड क्या होता है? ज, जेड का ज, ज़ेब्रा, हम जेड फॉर लिखते हैं ज़ेब्रा, ओके। तो जेड का साउंड क्या हुआ बच्चों? जेड फॉर होता है ज़ेब्रा, ओके, ज, ओके। तो आइए हम फिर से इस साउंड को फिर से हम रिपीट करेंगे, ठीक है। तो हम फिर से इसे रीड कर रहे हैं। ए का साउंड क्या होता है? ए। बी, बी का साउंड क्या होता है? ब। सी का साउंड होता है क। डी का साउंड होता है ड। ई का साउंड होता है ए। एफ का साउंड होता है फ, एफ, फ। जी का साउंड होता है ग। एच का साउंड होता है ह, क्या होता है? ह। आई का साउंड होता है ई, क्या होता है? ई। जे का साउंड होता है ज। के का साउंड होता है क्या? ख, क्या होता है? क। एल का साउंड होता है ल, क्या होता है? ल। एम का साउंड क्या होता है? म, क्या होता है बच्चों? म होता है, ठीक है। एन का साउंड होता है न, क्या होता है? न। ओ का साउंड होता है ओ। पी का साउंड होता है प, क्या होता है? प। क्यू का साउंड होता है क्व। जैसे हम पढ़ते हैं क्वीन, क्विल्ट, पढ़ते हैं ना। नेक्स्ट आर का साउंड होता है र, क्या होता है? र। एस का साउंड होता है स, क्या होता है? स। टी का साउंड होता है ट, क्या होता है? ट। यू का साउंड होता है अ, जैसे हम पढ़ते हैं अम्ब्रेला, पढ़ते हैं ना। यू का साउंड क्या हो गया? अ। वी, क्या है ये? वी का साउंड क्या होता है? व होता है, क्या होता है? व। डब्लू को हम क्या पढ़ते हैं? उसका साउंड क्या होता है? व। डब्लू का साउंड क्या होता है? व, ओके। एक्स, क्या होता है? एक्स का साउंड एक्स, क्या होता है? एक्स। वाई का क्या साउंड होता है? य, क्या होता है? य। एंड लास्ट जेड का साउंड क्या होता है? ज, क्या होता है? ज। I hope you like my all videos, so please subscribe my channel and press bell icon. Thank you.